आइंदा 2 से 3 रोज़ के दौरान मौसम की बात करें तो फ़िलहाल जो मानसून हवाएं हैं उसमें ब्रेक आया हुआ है और ज़्यादातर जो मानसून हवाएं हैं वो लो लेवल पे मुल्क के जनूबी इलाकों में दाखिल हो रही है, जिसके ज़ेर असर आइंदा 2 से 3 रोज़ के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि जनूबी इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहने का इम्कान है। तफसील के मुताबिक आइंदा 2 से 3 रोज़ के दौरान कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, जबकि जुमा की शाम रात से एक मगरबी हवाओं का सिलसिला आने की तवक्को है, जिसके ज़ेर असर कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा के चंद इलाकों में तेज़ हवाओं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। पंजाब की बात करें तो आइंदा 2 से 3 रोज़ के दौरान पंजाब के बेशतर अज़ला में मौसम गर्म और मरतूब रहने का इम्कान है। इसी तरह सिंध और बलूचिस्तान में भी आइंदा 2 से 3 रोज़ के दौरान मौसम गर्म और मरतूब रहेगा, जबकि साहली इलाकों में मतलब जुज़े अबरआलूद रहने की तवक्को है।